Good morning, everyone. A very good morning to all of you. We are waiting for maximum participants to join for today's webinar, and number of participants are joining continuously during the whole beginning of this session. So just try to maintain some patience, and we shall start our webinar very soon. We are waiting for all the participants to join. Thank you so much.
Good morning, everyone. Myself, Engineer Suraj, and I'm serving as the head of department at Computer Science of Engineering Department at Golden College of Engineering and Technology, Gurdaspur. I, on the behalf of worthy management of Golden Group of Institutions, Dr. Mohit Mahajanji, Chairman, Golden Group of Institutions, Engineer Raghav Mahajanji, Managing Director, Golden Group of Institutions, Dr. Lakhvinder Pal Singhji, Principal, Golden College of Engineering and Technology, Dr. Jaspinder Singhji, Principal, Golden Institute of Management and Technology. I, on the behalf of all our worthy management members, welcome all the participants, including faculty members, students, principal, teachers, and every single participant from either field for today's webinar entitled as Basics of Web Development. As we know, everything that we browse from the internet, everything that we search for, it is either connected with the web technologies or the internet. So keeping intact that parameter, keeping intact the importance of that parameter, we have organized this webinar, this most valuable webinar entitled as Web Development. Few instructions that I want to give before the beginning of the session. Every student needs to mute down their mics while the session. And if he or she, if any participant is having any query, he or she can put his or her query in the respective chat box. The chat box is being enabled. Anybody can send message over there regarding any query or any other information or question. Second thing, every participant will get the e-certificate for today's webinar. I repeat it again. Every participant will get e-certificate for today's webinar, for which you have to fill a Google form. Every student, every participant need to fill a Google form, and the link for the Google form will be provided in the chat box during the last few minutes of the webinar. Again, I repeat, the link for filling the Google form will be provided during the last few minutes of the webinar. Now, without wasting any time, I would like to request our key spokesperson for today's webinar, Engineer Khushwant Virdi, serving as the Assistant Professor and Computer Science of Engineering Department at Golden College of Engineering and Technology. I wish all the participants the very best, and to get the maximum information from today's webinar, and to maintain the patience and discipline during the whole session. Thank you so much. Over to you, ma'am. So thank you, Suraj sir, for the introduction, and good morning to all. Let's start with the today's webinar, that is Basics of Web Development, right? So everybody know what is web development and why we use the web development. So in today's scenario, everybody is depend on the internet. So whatever the things we are, for example, we have to shopping, we have to go for the shopping, and we have to search for the food, then everybody is searching from the internet. So Amazon, they are selling their products through websites. So this is the basic tool through which we can develop our own website. Right? So let's start.
So today's content are HTML, various formatting tags, list, images, table, iframes, and practical session. So first of all, what is HTML? Why we use HTML? So HTML stands for Hypertext Markup Language, through which we can develop our own web page, right? So HTML is a language in which most websites are written. So the very initial language is used to create a website as HTML. Now there are various types of languages are there, right? So HTML is used to create web page and make them functional. We can operate our own website while using HTML, right? So it is very easy to learn. So basically, we describe the structure of web page. We develop many web pages and we get linked together so that to create a website. We have to make a different web page, and with the help of hyperlinks, we can connect all the web pages into the single website. So how many tags are there in a website? So there are head tags, text formatting tags, link tags, list tags, table tags, form tags, scripting tags, and image object tags. Nowadays, we can insert videos also, right? So video tag is also available in HTML language. So this is the basic structure of HTML, that is doc type HTML. After that, HTML, head, title. So we have two types of tag, closing tag, opening tag, and closing tag. As you see in this PPT, right? Here in the start of the page, I'm just writing angle bracket HTML and closing angle bracket. At the end of this slide, so I have an angle bracket / HTML. So this is my opening tag and this is my closing tag. So whenever we do coding in HTML, we have a opening tags and closing tag. First of all, we have to open the tag. After that, we have to make it close. After that, I have a title tag, head tag, body tag. So HTML and body, these are two very important tags. We can ignore the head tag, we can ignore the title tag. But HTML tag and body tag, these two tags are very important to develop a web page. So here, this is a heading tag. So I have a 6 types of heading are there. That is H1, H2, H3, H4, H5, and H6. Through which H1 is very important heading tag and whereas H6 is least important heading tag. How can we say that H1 is important and H6 is least important? As you see, I can write a code here that is HTML and body. I ignore the head tag and I ignore the title tag. Without head tag and title tag, I can run my web page. So here I just write HTML, body, and the various 6 types of heading tags are there. As you see the output on the right side, as you see the output in the right side, H1, this is a heading one. As you see, this is a heading one is bold and the font size is very large as compared to the heading 6. So that's why we are saying that the heading tag H1 is important and H6 is least important heading tag. As moving further, we have a various type of formatting tag. As we say that B stands for the bold, strong stands for the important text, right? Sometimes we are writing a content and something which is important. So we can highlight that text.
that is that that is old. And after that, I can use the paragraph tag. For the paragraph in a blue color, that is P, do not forget to buy milk today. So milk is important word, that's why I can use the mark tag here. I can use the mark tag here, as you see in the output present on the right side. So milk is highlighted with the yellow color. The milk word is highlighted with yellow color. Why it is yellow? Because I can use the mark tag here. I can use the mark tag here. After that, my favorite color is blue, right? So blue, my favorite color is not blue. Instead of blue, what is my favorite color? It's red. So that's why I can use the del tag to make a line over the blue. So similarly, these are my formatting tags is used to develop a web page. So these are the code and output is available on the right side. As you can see that here I can use the B, that is this text is bold. So output is bold and emphasized and bold and strong. Both are the similar tag. That's why the output will be the same. Similarly, italic and emphasized. So those who have doubt, kindly send messages in the chat box. So after that, I have another tag that is a color tag. As you see, the output will be available at the bottom of the slide. So I can use the heading tag here. H1 is my heading tag. This is my heading one. So H1 is my sorry, there was a technical error. That's why my screen get stopped. So here I can use the heading tag and I can use the blue as a background. And another, I can use the P tag. P stands for the paragraph. I can write the paragraph here. That is the introduction of HTML. So I can use the red as a background. As you see in this output screen, the HTML introduction, this is my heading one. So it is written as a, its background is blue.
एंड वेयर इज द पैराग्राफ, इट्स बैकग्राउंड इज रेड. सो अगर आप देख सकते हो कि H1 इसकी बैकग्राउंड कलर को मैंने क्या दिया, ब्लू, और इसका टेक्स्ट क्या है, HTML इंट्रोडक्शन. तो HTML इंट्रोडक्शन की बैकग्राउंड क्या है, ब्लू है. सिमिलरली वे P स्टैंड फॉर द पैराग्राफ, यहाँ पे मैंने पैराग्राफ स्टार्ट किया है और मैंने पैराग्राफ को क्लोज किया है और उसकी बैकग्राउंड कलर मैंने क्या सिलेक्ट करी है, दैट इज रेड. सो जो आउटपुट आई है उसकी बैकग्राउंड क्या है, दैट इज रेड. सो दिस इज माई कलर टैग. After that, HTML hyperlinks. Hyperlinks क्या होते हैं? Anybody? Hyperlinks. So hyperlink क्या करते हैं? हमें एक पेज से दूसरे पेज पे स्विच करते हैं. Whenever we click on a hyperlink, we can switch from one page to the another page, right? So HTML links are hyperlinks. You can click on a link and jump to the another document, or we can say that another page, right? जब हाँ हमें कैसे पता लगता है कि वो hyperlink है? Whenever you move your cursor over the hyperlink, आपको आपका जो mouse है वो कहाँ पे किस चीज में convert हो जाता है, that is converted into the little hand. तो वहाँ पे हमें पता लग जाता है कि वो क्या है, हमारे पास hyperlink है. As you see, hyperlink के लिए tag कौन सा है, ahref. ahref tag is used to create a hyperlink. Similarly, HTML ऐसा ही रहेगा, body tag similar way, heading H1, P stands for the paragraph. Paragraph के अंदर मैंने hyperlink लगाया है. So hyperlink के लिए tag क्या है, ahref. ahref is tag for the hyperlink equals to, यहाँ पे मुझे क्या देना है, एड्रेस देना है. ये जो आप देख रहे हो कि कॉमर्स में है, दैट इज http://w3schools.com, दिस इज द एड्रेस ऑफ माय पेज. यहाँ पे हमें क्या देना है, अपने पेज का एड्रेस देना है. जब तक वो एड्रेस करेक्ट नहीं होगा तब तक मेरा पेज शिफ्ट नहीं होगा. आफ्टर दैट ब्रेस इज क्लोज है, विजिट w3school, ये क्या है, टेक्स्ट है जो मुझे हाइपरलिंक पे शो करना है. कौन से टेक्स्ट पे विजिट करके, कौन से टेक्स्ट पे हमें क्लिक करना है और मुझे कौन से पेज पर स्विफ्ट करना है, उसका हमें प्रॉपर एड्रेस देना पड़ेगा. अगर एड्रेस सही नहीं होगा तो हमें एरर मैसेज जो होगा वो शो होगा. टैग स्टार्ट होता है ahref से और जब हमें क्लोज करना है तो हमें सिर्फ ए टैग को ही क्या करना है, क्लोज करना है. जो टैग स्टार्ट होगा वो टैग क्लोज भी होगा. स्टार्ट करने के लिए ahref एंड क्लोजिंग के लिए सिर्फ ए टैग ही हमें यूज करना है. आफ्टर दैट इमेज, हाउ कैन वी सेट इमेज इनटू द डॉक्यूमेंट. अगर हमें अपनी वेबसाइट पे इमेजेस लगानी है तो उसके लिए मेरे पास क्या टैग रहेगा, उसके लिए टैग रहेगा IMGSRC. इट मींस इमेज सोर्स. इट मींस इमेज सोर्स इक्वल्स टू इमेज का नेम और प्रॉपर इमेज की लोकेशन. इमेज का नेम और इमेज की लोकेशन देनी पड़ेगी. टैग क्या है, IMGSCR equals to इमेज का प्रॉपर एड्रेस, इमेज की हाइट और इमेज की विड्थ. अब ये नहीं है कि अगर मेरे पास इमेज छोटी है तो वो छोटी ही डिस्प्ले होगी, अगर बहुत बड़ी इमेज है तो वो बहुत बड़ी इमेज सेट होगी, ऐसा नहीं है. इमेज जैसी आपको, जो आपको डायमेंशन चाहिए वो आप उसकी हाइट एंड विड्थ को क्या कर सकते हो, स्पेसिफाई कर सकते हो, राइट. आफ्टर दैट देर आर सम इम्पॉर्टेंट एलिमेंट्स, अलाइनमेंट. आपको जो इमेज है आपकी वेबसाइट के लेफ्ट साइड पे रखनी है, राइट साइड पे रखनी है, सेंटर पे रखनी है, टॉप पे रखनी है, बॉटम पे रखनी है, तो दैट इज माई अलाइन टैग. उसके साथ हमें इमेज की अलाइनमेंट देनी पड़ेगी कि इमेज को कहाँ प्लेस करना है, टॉप पे, बॉटम पे, मिडल पे, लेफ्ट पे, राइट पे, सेंटर पे, राइट. After that, हमारे पास है सोर्स, इमेज का URL, इमेज का एड्रेस क्या है. After that, border, इमेज को हमें border लगाना है या नहीं लगाना, इट इज आर चॉइस. हमें लगाना है, लगा भी सकते हैं, नहीं लगाना तो मत लगाओ. सो दीज आर द वेरियस एट्रीब्यूट्स यूज्ड टू सेट इमेज इन द वेब पेज. सो ऐसे मैंने HTML पेज पे इमेज लगाई है, दिस इज माई कोड. सो HTML सिमिलर रहा, बॉडी टैग सिमिलर रहा, हेडिंग HTML इमेज मैंने हेडिंग रखी है तो आउटपुट पे देखो हेडिंग मुझे दिखाई दे रही है. उसके बाद मैंने कुछ नहीं लगाया, सिर्फ अपनी वेबसाइट पे क्या लगाई है, इमेज लगाई है. तो इमेज सोर्स इक्वल्स टू इमेज_girl.jpg.
उसकी हाइट एंड ब्रेथ मैंने क्या रखी है, 200 ही ब्रेथ रखी है एंड 200 ही हाइट रखी है, तो देखो जो इमेज है वो स्क्वायर फॉर्म में है, इमेज है वो स्क्वायर फॉर्म में है, बॉडी क्लोज स्टार्ट करने की जरूरत होती है और इसका क्लोजिंग टैग नहीं होता, इसका क्लोजिंग टैग नहीं है, सिर्फ इस टैग को हम लोगों ने स्टार्ट करना है। एज यू सी एचटीएमएल टैग को स्टार्ट किया है, एचटीएमएल टैग को क्लोज भी किया है, बॉडी टैग को स्टार्ट किया है और बॉडी टैग को हम लोगों ने क्या किया, क्लोज भी किया है। आफ्टर दैट वी हैव अनदर टैग दैट इज एचटीएमएल लिस्ट टैग। सो व्हाई वी यूज द लिस्ट टैग, समटाइम हमें क्या करना पड़ता है, कुछ नंबर्स की स्पेसिफिकेशन करनी रहती, फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट रोल नंबर्स, ठीक है। तो हमारे पास तीन तरह की लिस्ट होती है, दैट इज अनऑर्डर्ड लिस्ट, ऑर्डर्ड लिस्ट एंड डेफिनेशन लिस्ट। वी हैव अ थ्री टाइप्स ऑफ लिस्ट अवेलेबल इन एचटीएमएल, दैट इज अनऑर्डर्ड लिस्ट, ऑर्डर्ड लिस्ट एंड डेफिनेशन लिस्ट। व्हाट इज अनऑर्डर्ड लिस्ट? अनऑर्डर्ड लिस्ट मींस दैट बुलेट्स, एज यू सी द बुलेट्स इन बुलेट्स एंड नंबरिंग इन एमएस वर्ड, so unordered list is similar as the bullets and order list is a similar as numbering, as you see in this example. So this is my order list, here I can write 1, 2, 3, that is coffee, tea, milk, and in unordered list numbering is not available but a little square is available with me. So this is another type of unordered list with the circle bullet. This is an unordered list with the square bullet, and after that I have a description list. In a description list, I have a word and with description of that particular word. So this is my HTML list. I'll let you know that coding, how can we create a list in HTML in a practical session. After that, I have another tag that is a iframe tag. After that, I have another tag that is iframe tag. What is the name of the tag? That is iframe. What is iframe? I can make a frame in a single page. I have a one page and I just want to show another window in that particular page. So for that, I can use the iframe tag. As you see the output here. So this is my code. This is HTML body and the heading tag that is iframe element. So iframe tag is here. After that, I can use the paragraph here, and inline frame is used to embed another document within the current HTML document. We have to embed another document in current document. It means that I am in this page. This is the output available on the bottom of my page, that is iframe tag. So paragraph is there. After that, I can use the iframe. And in iframe, what I embed my list.html page. List.html is my web page. I can embed this list.html page into my current page. As you see, this is the square is available here. Here the scroll bar is available with me. So because the page is too large, that's why the scroll bar is here. So this is my iframe. So let's move with the practical session. So this is my formatting tag. You don't need any kind of software to develop your web page. You just only need your notepad. You just only need your notepad. As you see, I already do some kind of a coding for you. I just right click on here and I just go for open with notepad. So my code is available with me. My code is available with me. First of all, I just want you can see the output of that particular code, and after that I will explain you how to do the coding over here. So for seeing the output, I just double click on this page. So this is my output. So as you see, so welcome to Golden Group of Institutions is moving from right to left. And after that, I can use the various kinds of formatting tag here. This is normal paragraph. This is my another welcome to the golden. This is bold. After that, I do underline. After that, I can change the color, right? So heading is font style is different. I can use a mark tag here. I can use a del tag here. So superscript, subscript, everything is using here. So this is the output of that particular page. So I just want
So this is my code. So how the text is moving? As you see, the text is moving. Why the text is moving? Because I can use the marquee tag here. As you see in this screen, I can use a marquee tag. So because of marquee tag, the text is moving. If I delete that marquee and I can make it safe, and whenever I do, so I remove the marquee tag. So welcome to the golden as still. ये मूव नहीं कर रहा. तो जैसे ही यहाँ पे मैंने मार्क्यू लगा दूंगी तो ये मूव करना स्टार्ट हो जाए. सो आई जस्ट मेक द सेव चेंजेस. सो इट स्टार्ट मूविंग अगेन. सो ये टेक्स मूव क्यों कर रहा है? बिकॉज यहाँ पे क्या लगा हुआ है? मार्क्यू टैग लगा हुआ है, राइट? सो जरूरी नहीं ये टेक्स्ट ही मूव करेगा. जरूरी नहीं यहाँ पे क्या मूव करेगा? टेक्स्ट ही मूव करेगा. अगर यहाँ पे आप इमेज लगा दोगे तो आपकी इमेज भी क्या करेगी? मूव करेगी. As you see here, मार्क्यू के साथ मैंने कौन सा टैग लगा दिया? इमेज इक्वल्स टू मुझे इमेज का एड्रेस देना होगा. सो आई जस्ट कॉपी द एड्रेस ऑफ द इमेज. सो दिस इज द एड्रेस ऑफ द इमेज. सो आई कैन कॉपी फ्रॉम हियर. So after that, I have to close. So as you see, the image is here, but image is not visible. Image is also moving, but image is not visible. What is the reason of this? Because I'm not writing the correct address of that particular image. I'm not writing the correct address of the image. So my image is available here. So whenever I copy my image and paste over here, right? Now the address of image is correct and my image get visible to all. So this is how we can do coding. We can set images. So this is my formatting tag. So as you see here, I can add the image using the code that is image source. After that, I can use the italic tag, bold tag, underline, right? After that, the golden group of color is visible in blue color. Why it is blue? Because I can use another tag that is font color, and color is blue. If I can choose a red here, just make the changes safe and you can put it into the red, right? So this is how we can change the colors. So here the color is red. Instead of red, I can write pink. So I just save and you can see from red the color gets changed. I can change the font style also. I can change the font style also. So this is the very first page using the formatting tag. So this is my home page. Let's see the output here. Page. As you see, I just write here, and we have a professional courses that is M.Tech, B.Tech, Polytechnical and Management courses that is B.Sc, Agriculture, Hotel Management, B.Sc, BCA, B.Sc, Non-Medical. Right, so these are my home page.
So how can I develop that particular page? The font style of this is different. Style of professional courses is different. This is bold. This is not bold. How can I manage this page? So what is another option? So I just go for the coding for that particular page. So I just right click over here, open with Notepad. So as you see, the welcome to the Golden Group of Engineering and Technology is available, visible on the center of the page. So it is a center, welcome to the Golden. So how it is the center, because I can write the tag that, so I close the center tag here. After that, I can use the font size that is 7. As you see, the font size of this is a bit larger than others. So यहाँ पे मैंने font size 7 use किया है. अगर मैं यहाँ पे इसको 10 कर देती हूँ, तो what is the difference? इसको save किया, file, save. So see the changes. Just a minute. I have to make it close. So as you see, the color जो है वो change हो चुका है और उसका font size भी change है. यहाँ पे मैंने 20 की जगह अब मैंने font size 2 कर दिया है. File, save. तो देखो वो visible ही नहीं है. So font size, style and color, these are the three options available with me. So these are the three options available with us. So font size, font color and font style, right? Here I can use the BR. BR is used for break. As you see, there is a huge difference over here. यहाँ पे मेरे पास बहुत space है. अगर यहाँ पे हम लोग BR tag, यहाँ पे BR tag available है. अगर इस BR tag को हम लोग delete कर देते हैं, तो यहाँ पे देखो ये space जो है वो remove हो गया. ये space यहाँ से क्या हो गई है? Remove हो गई है because BR tag जो है वो हमने हटा दिया है. राइट तो यहाँ पे मैंने ब्रेक लगा दी है, दैट इज BR. BR फाइल सेव. यहाँ पे स्पेस जो है वो आ चुकी है. सो दिस इज माय अनदर टैग. तो यहाँ पे इस डेमो पेज पे आप लोगों को कितने टैग पता लगे? दैट इज फॉन्ट साइज, कलर, BR, दैट इज ब्रेक. Right? So after that, we just move towards another tag, that is list tag. So यहाँ पे आप देखो list की output देखो पहले. So यहाँ पे मेरे पास circle है, square है, Roman numbers हैं, A B C D है. इसके अलावा हमारे पास 1, 2, 3 भी आ सकता है. So this is the output for my list tag. अब list tag कैसे बनता है? We have two types of list. OL order list and the UL unordered list. अब इसका कोड देखना है. HTML सेम रहा, हेड स्टाइल. स्टाइल पे हम लोगों ने पहले क्या किया? UL. UL means की unordered list. Unordered list का स्टाइल मुझे क्या चाहिए? सर्कल. स्टाइल क्या चाहिए मुझे? सर्कल चाहिए. इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया? सर्कल. लिस्ट स्टाइल टाइप सर्कल. दूसरी अनऑर्डर लिस्ट मैंने पहले ए बनाई है, देन दूसरी लिस्ट बनाई है, दैट इज बी. उसका स्टाइल क्या है मेरे पास? स्क्वायर. एज यू सी द आउटपुट, पहली लिस्ट सर्कल में है और दूसरी लिस्ट किस में है? स्क्वायर में है. राइट, सो दैट्स व्हाई आई यूजिंग द टू स्टाइल हियर, यू एल ए, यू एल बी. एक सर्कल में है, दूसरी क्या है? स्क्वायर में है. उसके बाद ये थोड़ी अनऑर्डर लिस्ट. उसके बाद मेरी आउटपुट पे दूसरी लिस्ट कौन सी आ रही है? दैट इज माई ordered list. This is my ordered list. So ordered list के लिए क्या आया? OL.
ऑर्डर लिस्ट. ऑर्डर लिस्ट का स्टाइल क्या था? अपर रोमन. एज यू सी द आउटपुट विल बी इन रोमन नंबर्स. सो यहाँ पे मेरे पास क्या है? अपर रोमन. और लिस्ट क्या है? अनऑर्डर लिस्ट टाइप डी. उसका क्या है? लोअर अल्फा. लोअर अल्फा मीन्स की लोअर अल्फाबेट्स ए बी सी डी. दीज आर माई लोअर अल्फाबेट्स. दैट्स वाई हियर लोअर अल्फा. तो यहाँ पे देखो मैंने स्टाइल को क्या कर दिया? क्लोज कर दिया है. अब ऑर्डर लिस्ट बनानी थी यू एल अनऑर्डर लिस्ट. उसकी क्लास क्या है? ए. ए क्लास में क्या है? ए क्लास में दिस इज माय यू एल ए. ए क्लास में क्या है? सर्कल. सो यहाँ पे ए क्लास आ गई है. उसमें जो लिस्ट है लिस्ट के लिए एल आई. लिस्ट के लिए एल आई. यहाँ पे मैंने एक और ऐड कर देती हूँ एल आई. एल आई क्लोज किया. तो यहाँ पे मेरे पास एक एलिमेंट और इंक्रीज हो गया है. यहाँ पे मैंने इसको क्या किया? सेव किया. तो एज यू सी हियर यहाँ पे अभी रिफ्लेक्ट नहीं हुआ. जैसे मैंने इस पेज को रिफ्रेश किया तो यहाँ पे एक एलिमेंट मेरे पास और रिफ्लेक्ट होकर आ गया. राइट. सो जितनी चेंजेस आप करते जाओगे वो आपके वेब पेज में क्या होती जाएंगी? रिफ्लेक्ट होती जाएंगी. आफ्टर दैट अनऑर्डर लिस्ट टाइप बी. अगर यहाँ पे मैंने क्लास बी की जगह फिर से ए कर दी. यहाँ पे मैंने क्या किया? टाइप पहले बी थी, अब मैंने ए कर दी है. तो दोनों जो आउटपुट है वो मेरी सर्कल में रिफ्लेक्ट होंगी. वो भी सर्कल, ये भी सर्कल. तो ऊपर हम लोगों ने एक क्लास बना दिया. उस क्लास को हम लोग क्या करें? बार बार कॉल करें. उस क्लास को हम लोग क्या करें? कॉल करें. सो सिमिलरली वे ऑर्डर लिस्ट के लिए ओ एल आया है और उसके साथ सारी एल आई इज यूज फॉर द लिस्ट एलिमेंट्स. लिस्ट टैग के लिए एल आई. यहाँ पे हमें क्लास देनी पड़ती है. उसके बाद लिस्ट में जितने एलिमेंट्स ऐड करते जाओगे उतने एलिमेंट्स वो आपके ऐड होते जाएंगे. सो दिस इज द सिंपलर लिस्ट टैग. सो आई जस्ट मेक वन डेमो वेबसाइट फॉर यू. सो हेयर दिस इज माई डेमो वेबसाइट. सो हेयर आई कैन ऐड द इमेज. I just add the these. This is known as a grid. This is known as a grid. My page is divided into three parts. My page is divided into three parts. Upper part shows in red color. Another left side shows in white color. And right side shows in a gray shade. Right. So here I can add the images. I can use different font styles, font sizes, and I can add the pictures. Here I can use the hyperlinks as well. So this is my hyperlink. यहाँ पे एक अंडरलाइन है और एक छोटा हैंड जो है हैंड टूल आपको दिखाई दे रहा है. सो दिस इज माय हाइपरलिंक. दिस इज माय होम पेज. व्हेन आई क्लिक ऑन द गैलरी सो यहाँ पे मेरे पास गैलरी विजिबल हो जाती है. व्हेन आई मूव टू द कॉन्टेक्ट अस तो यहाँ पे मेरे पास कॉन्टेक्ट अस का पेज शो हो गया. आफ्टर दैट व्हेन आई क्लिक ऑन द रजिस्ट्रेशन तो यहाँ पे मेरे पास रजिस्ट्रेशन फॉर्म अवेलेबल हो जाता है. यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म हम लोग फिल कर सकते हैं. फर्स्ट नेम फॉर एग्जाम्पल मैंने अपना ही फिल किया है. राइट लास्ट नेम फोन नंबर दे दिया कुछ भी रैंडम. ईमेल आईडी दे दी है. आफ्टर दैट डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है. दैट इज कुछ भी कर सकते हो. यहाँ पे टू है इसलिए 05 आएगा. जेंडर आ गया. मेरी कैटेगरी कौन सी है वो कैटेगरी फिल कर ली है. आफ्टर दैट मुझे कौन सा कोर्स करना है. मुझे एमटेक करनी है, बीसीए करनी है. फॉर एग्जांपल मुझे बीसीए करनी है तो मुझे यहाँ पे बीसीए पे क्लिक किया. डन. एंड आफ्टर दैट मैंने क्या कर दिया? टेक्स्ट को सबमिट कर दिया. सो दिस इज माय रजिस्ट्रेशन फॉर्म. सो दीज आर फॉर्म्स आर क्रिएटिंग यूजिंग द एचटीएमएल लैंग्वेज. राइट. सो दिस इज माय होम पेज, गैलरी, contact us and registration. So this is my demo website. How can I create this web page? मैंने होम पेज को कैसे क्रिएट किया है. अब अगर आप ध्यान से देखो तो होम पेज कैसे क्रिएट होगा. I'll show you the code. I just right click over here. Open with notepad. मैंने होम पेज पे कुछ नहीं किया. होम पेज पे मैंने फ्रेम लगाया है. दो फ्रेम्स बनाए हैं, रोज एंड कॉलम्स. ये देखो अगर हम टेबल की बात करते हैं तो इस टेबल में मेरे पास ये दो रोज हैं, रो नंबर वन
रो नंबर टू, और जो सेकंड रो है उस सेकंड रो को मैंने किस में कन्वर्ट किया, दो कॉलम्स में कन्वर्ट किया. सेकंड रो को किस में कन्वर्ट किया, दो कॉलम्स में कन्वर्ट किया. तो सिमिलरली वे मैंने यहाँ पे कोड दिया है फ्रेम सेट रोज. रोज की परसेंटेज पहली रो देखो 35% पे है और सेकंड रो मेरी कितने परसेंट पे है, 65% पे. सो दिस इज माय, जहाँ पे लिखा हुआ है गोल्डन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट और लोगो लगा है, वो मेरा क्या है 35% ऑफ एरिया. मेरी स्क्रीन का 35% है और जहाँ पे आपके पास हाइपरलिंक्स हैं और रजिस्ट्रेशन फॉर्म शो हो रहा है वो मेरी स्क्रीन का कितना परसेंट है, 65%. अगर यहाँ पे मैं चेंजेस करती हूँ, अगर यहाँ पे मैंने 15% रख दिया है तो यहाँ पे मेरे पास कितना आएगा, 85%. फाइल को मैंने क्या किया, सेव किया. अगर आप इसकी आउटपुट को चेक करो तो ये देखो इस तरीके से विजिबल होगा. मैंने क्या किया, उसकी परसेंटेज को चेंज किया और साथ ही साथ मेरा वेब पेज क्या हो गया, रिफ्लेक्ट हो गया. अब ये सही नहीं लग रही है, इसकी करेक्ट रेशो उतनी ही थी, दैट इज 35 and 65. तो यहाँ पे मैंने क्या बनाए हैं, फ्रेम्स बनाए हैं. क्या बनाया, अपनी स्क्रीन को फ्रेम्स में डिवाइड किया. तो इसको रिफ्रेश किया तो ये अपनी करेक्ट पोजीशन पे आ चुकी है. तो पहले मेरे पास दो क्या थी, रोज थी, एक की 35% और दूसरी की 65%. तो ये यहाँ पे मैंने शो किया 35-65. बॉर्डर लगाना है, मुझे कोई बॉर्डर नहीं चाहिए इसलिए बॉर्डर नो बॉर्डर. अगर आप बॉर्डर टैग हटा भी दोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, राइट. सो HTML के फर्स्ट जो रो है 35% पे, उस पे मैंने एक सोर्स लगाया है one.html नाम का मैंने एक पेज क्रिएट किया है. फर्स्ट जो रो है 35% पे उसका मुझे एड्रेस देना है. आफ्टर दैट जो सेकेंड है वो उसमें कितने कॉलम्स हैं, दो कॉलम्स हैं. अब जो सेकेंड रो है उसमें कितने कॉलम्स हैं, दो कॉलम है. एक कॉलम को मैंने साइज दिया है 17%. बाकी यहाँ पे स्टार का मतलब है बाकी जितना रह गया है वो दूसरा कॉलम ले ले. यहाँ पे मैंने 75% कॉलम नंबर वन के लिए रखा है. स्टार का मतलब है जितना पेंडिंग बच जाएगा वो बाकी कॉलम नंबर टू ले ले, राइट. तो अगर यहाँ पे देखो 17% पे जो वाइट स्पेस है वो मेरी 17% पे है. अगर मैं वाइट स्पेस का कोड 17 से 50% कर देती हूँ तो मेरी स्क्रीन किस तरीके से शो होगी. सो लेट्स सी हियर, मैंने 17 को किस पे कन्वर्ट किया, 50 पे. तो ये हाफ पोर्शन मेरा कॉलम्स में 50-50% में वो क्या हो गया, डिवाइड हो गया. सो करेक्ट पोजीशन पे लेकर आते हैं, हमें 15 नहीं चाहिए. तो हम लोग इंस्टेड ऑफ 17 अगर हम 15 भी कर लेते हैं तो भी जो वेबसाइट का लिंक है वो सही दिखाई देगा. तो 15 किया तो कैसे आ गई. सो यहाँ पे मैंने 1.html यूज किया है जो एड्रेस है. जो मेरे पास 15% की स्पेस है वाइट कलर में शो हो रही है उस पे मैंने 2.html पेज यूज किया है. और यहाँ पे जो मेरे हाइपरलिंक्स हैं उन हाइपरलिंक्स को मैंने शो किया. तो यहाँ पे देखो 2.html और जो 3 है उस पे क्या है, home.html. ये मैंने डिफरेंट डिफरेंट पेजेस जो हैं वो बनाए हैं. तो फ्रेम सेट शुरू हुआ है और फ्रेम सेट टैग जो है वो क्लोज भी हुआ, राइट. सो ये तो था मेरा होम पेज का कोड. अब हम लोगों ने जाना है कि 1.html पेज कैसे क्रिएट हुआ. सो दिस इज माय वन पेज. अगर मैं वन पेज को देखूंगी तो मेरे वन पेज इस तरीके से. अब वन पेज को मैंने उस 35% में मर्ज किया था इसलिए उसका अपर पोर्शन ही शो हो रहा था, बीच का नहीं. तो यहाँ पे इसका देखो मैंने बैकग्राउंड कलर लगाया है, इसका फॉन्ट स्टाइल भी डिफरेंट है और यहाँ पे मैंने कहाँ इमेज लगाई है, लेफ्ट साइड पे इमेज लगाई है. तो इसका कोड देखना है तो हमने ये पेज कैसे क्रिएट किया. सो ओपन विथ नोटपैड HTML. अब पीछे देखो उसका कलर ब्राउन था, क्यों, क्योंकि उसका बीजी मतलब बैकग्राउंड, बीजी मतलब बैकग्राउंड कलर दिस. यहाँ पे मैंने ब्राउन, अब ब्राउन की जगह अगर मैं यहाँ पे कलर पिंक कर दिया, फाइल सेव, कलर क्या हो गया मेरा, चेंज हो गया. सो आप जो कलर सेट करोगे, अब यहाँ पे मैंने देखो 1.html में कलर चेंज किया था,
1.html में कलर चेंज किया था और यही कलर मुझे मेरे होम पेज पे शो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये पेज मैंने इसके साथ क्या किया है, लिंक किया है। वन पेज को मैंने होम पेज के साथ लिंक किया, मैंने होम पेज पे कोई चेंज नहीं किया, चेंज कहाँ हुआ है, वन पेज पे। यहाँ पे किसका एड्रेस था, वन पेज का एड्रेस था, दैट्स व्हाई यहाँ पे वो कलर रिफ्लेक्ट हो गया। सो हम लोग सिमिलरली ब्राउन कलर कर देते हैं, राइट। अब यहाँ पे मैंने देखो टेबल टैग लगाया है, ठीक है, टेबल टैग भी यूज कर सकते हैं, विदाउट टेबल भी हम लोग वर्क कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने टेबल टैग इसलिए लगाया है ताकि आप लोगों को टेबल कैसे क्रिएट करना है वो भी पता लग जाए। टेबल टैग के लिए टी टेबल टैग, टी आर फॉर टेबल रो, टी डी फॉर टेबल डेटा। तो टेबल डेटा पे पहले मैंने logo.png क्या है, मेरे जो कॉलेज का लोगो है उसका एड्रेस है, उसकी पिक्चर का एड्रेस है। अब ये पिक्चर इसलिए शो हो रही है क्योंकि मैंने अपने फोल्डर में सेव करी है। ये देखो लोगो नाम से ये मैंने पिक्चर सेव करी है, इसलिए शो हो रही है। अगर मैंने इस पिक्चर को यहाँ से कट कर देती हूँ और मैं कहीं और पेस्ट कर रही हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दी है, यहाँ से मैंने कट कर दी है, तो देखो उसका एड्रेस जो है वो चेंज हो जाएगा और यहाँ पे मुझे वो लोगो विजिबल नहीं होगा। तो मेक श्योर कि जब आप कोई इमेज लगाते हो अपनी वेबसाइट पे उसका करेक्ट एड्रेस होना चाहिए, वो इमेज आपके वो जो इमेज है आपके उसी फोल्डर में स्टोर होनी चाहिए। अगर इमेज उसी फोल्डर में स्टोर नहीं है तो वो इमेज आपकी रिफ्लेक्ट नहीं होगी। वहां पे आइकन बन जाएगा कि आपने इमेज लगाई है लेकिन वो इमेज आपके वेब पेज पे रिफ्लेक्ट नहीं होगी। मैंने उसी लोकेशन पे रख दी है तो वो इमेज मुझे मिल चुकी है, राइट। तो ये मेरा HTML का वन पेज का कोड था, पेज नंबर वन, ठीक है। तो इसको मैंने फाइल को क्या किया, सेव किया, देन आई जस्ट गो फॉर द होम पेज। सो उसका कलर मैंने फिर से ब्राउन कर दिया तो वो ब्राउन कलर रिफ्लेक्ट हो रहा है। अब यहाँ पे देखो गोल्डन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स, ये बहुत बोल्ड आ रहा है। अब मैं आपको इसकी भी बताती हूँ कि इसका फॉन्ट साइज कुछ स्टाइल इस तरीके से क्यों आ रहा है। वन पेज इज हियर, आई जस्ट अब देखो इसका मैंने क्या किया, सेंटर में आ रहा है, फॉन्ट साइज 12 रखा है, फॉन्ट फेस क्या रखा है, ये फॉन्ट फेस का मतलब है आपका टेक्स्ट का स्टाइल। अब यहाँ पे मुझे डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स चाहिए तो मैं यहाँ पे फॉन्ट पे जाती हूँ, तो यहाँ पे देखो मेरे पास बहुत सारे स्टाइल्स मुझे अवेलेबल हैं। अगर मैं इम्पैक्ट यूज करूंगी कुछ और तरीके से आएगा, हाई टावर टेक्स्ट यूज करूंगी किसी और तरीके से आएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने इम्पैक्ट यूज किया, यहाँ पे मैं एलिफेंट को हटा रही हूँ, इम्पैक्ट यूज करी हूँ, राइट। कलर उसका वाइट है, वाइट की जगह आप कुछ और चूज करना चाहते हो तो कोई और चूज कर सकते हो। फाइल सेव, आप देखो ये स्टाइल कुछ इस तरीके से। अब मैंने स्टाइल को चेंज किया है तो देखो उसका स्टाइल क्या हो गया, चेंज हो गया, स्टाइल क्या हो गया, चेंज हो गया। तो फॉन्ट जो फेस है, फेस आपका डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से आएगा, जौन सा स्टाइल आप लिखोगे वही स्टाइल आपको रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो स्टाइल आपको कहाँ से मिलेंगे, यहाँ पे आप चले जाओ तो आपके पास बहुत सारे स्टाइल्स जो हैं वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे। तो ये मॉडर्न 20 मैंने यहाँ से कॉपी किया और इसको मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। राइट, फाइल सेव, चेंजेस देखो वो चेंज हो गया। सो इस तरीके से आप लोग अपने स्टाइल साइज और कलर्स को क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं पहले वाला ही स्टाइल रख रही हूँ, राइट। कलर व्हाइट करना है, व्हाइट कर दो। अगर यहाँ पे मैंने ब्लैक लिखा है तो वो ब्लैक कलर में आएगा। फाइल सेव, सो वो ब्लैक कलर में विजिबल है। स्टाइल वही रहा, कलर चेंज हो चुका है तो ब्लैक अच्छा नहीं लग रहा, तो यहाँ पे अगेन हम लोगों ने क्या कर दिया, फाइल। सो फाइल, अब हम लोगों ने देखना है कि ये पेज जो नीचे मेरा होम पेज है, होम पेज की कोडिंग कैसी है, होम पेज कैसे क्रिएट हुआ है। ये तो पेज नंबर वन था,
अब हम लोग कहाँ जा रहे हैं, होम पेज पे जा रहे हैं। फिलहाल इसको बंद कर देती हूँ मैं। सो होम पेज कहाँ है मेरा, दिस इज माई होम पेज, राइट क्लिक किया। सो होम पेज पहले देख लेते हैं, होम पेज की आउटपुट किस तरीके से है। सो होम पेज मेरा इस तरीके से है, जो मुझे वहां पे शो हो रहा था, दैट इज माई कॉलम। सो राइट क्लिक, ओपन विद नोट पैड। सो एच टी एम एल इसका फॉन्ट्स जो है उसको चेंज कर रही हूँ मैं। सो ये मेरा फॉन्ट आ गया है। यहाँ पे HTML है, बॉडी, बॉडी का बैकग्राउंड कलर। अब देखो कलर आप जैसे रेड ब्लू येलो ग्रीन देते हो वैसे भी दे सकते हो। अनदर वे है कलर देने का, आप हेक्साडेसिमल कोड्स में भी कलर दे सकते हो। तो यहाँ पे मैंने हेक्साडेसिमल में कोड में कलर दिया है, राइट ये मेरा अनदर वे है कोड को कलर देने का, दैट इज हेक्साडेसिमल कोड। तो यहाँ पे जो मैंने कलर चूज किया है उस कलर का हेक्साडेसिमल कोड है। फॉन्ट साइज, वेलकम टू द गोल्डन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स। फॉन्ट साइज यहाँ पे मैंने क्या दिया है, ब्रेक लगाई है, और यहाँ पे मैंने एक पैराग्राफ टैग स्टार्ट कर दिया, पी स्टैंड फॉर द पैराग्राफ। तो यहाँ पे मैंने क्या दिया, उस पूरी चीज का पैराग्राफ, और नीचे इमेज लगाई है। सो दिस इज माय इमेज। तो इमेज के लिए इमेज सोर्स और उसकी हाइट और उसकी ब्रेथ जो है वो दे दी। उस वजह से मेरे पास ये आ गया, ये इमेज है, उसकी हाइट एंड ब्रेथ दे दी है। दैट्स व्हाई मेरे पास हेडिंग भी आ गई, ये पैराग्राफ भी आ गया और इमेज भी आ गई, राइट। सो इस तरीके से हम लोग पेजेस को क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं। आफ्टर दैट लास्ट पेज आपको दिखा रही हूँ, रजिस्ट्रेशन पेज। इसके अलावा अगर किसी के पास क्वेरीज हैं तो वो चैट बॉक्स में मैसेज कर सकता है। दिस इज माई लास्ट पेज, रजिस्ट्रेशन पेज। यहाँ पे फर्स्ट नेम टेक्स्ट बॉक्स है, लास्ट नेम है टेक्स्ट बॉक्स है, फोन नंबर टेक्स्ट बॉक्स, ईमेल आईडी टेक्स्ट बॉक्स, डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ पे मेरे पास जो जेंडर है, इसमें रेडियो बटन हैं। कैटेगरी में मेरे पास चेक बॉक्सेस हैं। कोर्सेज के अकॉर्डिंग मेरे पास ड्रॉप डाउन लिस्ट है, राइट। यहाँ पे मैंने दो बटन्स लगाए हैं, दैट इज सबमिट एंड रीसेट की। तो इस पेज की कोडिंग मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरीके से ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म बना है। सो एज यू सी हियर, जस्ट अ मिनट, बैकग्राउंड का कलर दिया है, देन हेडिंग में रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। तो यहाँ पे मैंने हेड टाइटल रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, राइट। तो यहाँ पे मैंने हेडिंग जो दी है, दैट इज फॉन्ट साइज 6 है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। देन एचआर इज यूज फॉर हॉरिजॉन्टल रो, एचआर इज यूज फॉर हॉरिजॉन्टल रो। ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है ये कैसे आई है, ये एचआर टैग से आई है, दैट इज हॉरिजॉन्टल रो टैग। उसके बाद है मेरे पास फर्स्ट नेम, दिस इज माई फर्स्ट नेम, एंड एनबीएसपी, एंड एनबीएसपी इज यूज फॉर द स्पेस। अब देखो यहाँ पे मेरे पास फर्स्ट नेम के बाद काफी सारी स्पेस है, ये स्पेस किस टैग से आई है, किस तरीके से ये स्पेस आई है, ये स्पेस आई है एंड एनबीएसपी। अगर इसको हटा दिया जाए, डिलीट कर दिया जाए, फाइल सेव, वो स्पेस जो है वो, सो एंड एनएसपीपी किसके लिए है, मेरे पास स्पेस के लिए है, राइट। यहाँ पे उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स लगा है, इसलिए मेरे पास यहाँ पे क्या है, इनपुट टाइप क्या है, टेक्स्ट। उसका साइज जो है टेक्स्ट में क्या देना है, नेम। सो सिमिलरली वे डेट ऑफ बर्थ के लिए भी टेक्स्ट टाइप है, दिस इज फॉर डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। इसके लिए मेरे पास जो है जेंडर है, उसके लिए क्या लगा है, रेडियो बटन। तो इनपुट टाइप जहाँ पे टेक्स्ट थी, टेक्स्ट के लिए टेक्स्ट बॉक्स आया था। अगर रेडियो बटन चाहिए तो मेरे पास क्या है, रेडियो है, राइट। अगर चेक बॉक्स चाहिए तो उसके लिए क्या है, चेक बॉक्स। सबमिट के लिए मेरे पास क्या है, ड्रॉप
down list. Drop down list पे हम लोगों ने क्या देनी है, select tag लगाना है, उसके बाद option values. जितनी options value increase करते जाओगे उतनी option values क्या होंगी, बीकॉम एंड सो ऑन, राइट. आफ्टर दैट लास्ट में दो बटन्स लगे हुए हैं, उन बटन्स के लिए मेरे पास क्या है, सबमिट वैल्यू, इनपुट टाइप इज इक्वल टू सबमिट वैल्यू. तो वो क्या है, ऑन क्लिक के ऊपर. ऑन क्लिक क्या है, इवेंट रन होता है, जब आप उस पर क्लिक करते हो तो वो आपका डेटा जो है वो डेटाबेस में स्टोर हो जाता है. सो दिस इज अ लिटल बिट कोडिंग फॉर योर हाउ टू डेवलप द वेब पेज. दोज हु हैव क्वेरीज दे मे आस्क. सो दिस इज डन फॉर टूडे. आज के लिए इतना ठीक है. अगर आप लोगों की कोई क्वेरीज है तो यू मे आस्क एनी क्वेरीज. Any queries from your side? Thank you so much, ma'am. Okay, every participant just kindly goes to the chat box. There is a feedback link over there that contains the link of the Google form. And after submitting the response, you will get the respective e-certificate of this session in your respective email IDs. The link for filling the feedback form is being provided in the chat box, so kindly go through that. Thank you, everyone. And if he or she is, anybody is having any query, he or she can put that respective query in the chat box. Kindly fill the feedback form being provided in the chat box. Thank you, everyone.